जब तू पहली बार मिला था आंखों को कितना भाया था। मैं भी अपनी सोच में गुम था, तो भी कुछ खोया खोया था। तेरी आंखें बोल रही थी लेकिन तू चुपचाप खड़ा था। तेरे दिल में भी तूफान थे, मैं भी कुछ कहना चाहता था, लेकिन उस गाफिल ने मेरे होंठों को ही सी डाला था, जैसे वहां पर हर शख्स हम दोनों को देख रहा था। तुझसे मिलकर जाने क्यों कर मुझे यह महसूस हुआ था, जैसे मेरा दिल मुद्दत से एक तुझको ही ढूंढ रहा था। हालांकि तू गैर था, लेकिन जाने क्यों अपना लगता था। तेरी समुंदर सी आंखों ने मुझको मुझसे छीन लिया था। उस वक्त के बाद मैं अक्सर खोया खोया सा रहता था। कितने मौसम बीत गए, फिर तुझको ना देखा था। वो दिन मुझको याद आते हैं, जब मैं बेकल सा रहता था। दिल, ये पागल दिल मेरा, जाने क्यों करना लगता था। रात गए तक मैं सड़कों पे बेमकसद घूमा करता था। फिर एक दिन मेरे जीवन में एक जहरीला तूफान उठा था, जिसने मेरे एहसासात को रेजा रेजा कर डाला था। जिस दिन मैं बेचैन सा होकर ताजमहल के पास खड़ा था, आखिर उकता कर मैं उससे जब वापस लौट रहा था, एकदम मैंने तुझको देखा। तो अब तक फूलों जैसा था, लेकिन तेरे साथ कोई था, जिससे तू हंस बोल रहा था। देख के तेरे साथ किसी को मैं अंदर से टूट गया था। देखकर मेरी हालत को तूने जाने क्या पूछा था, लेकिन क्या बतलाता तुझको। तू तो मुझको भूल गया था। मैं उस रात घर में आकर एक बड़ा पैमान किया था। रात के 12 बजने को थे। हर सू गहरा सन्नाटा था। मैंने भी इकबाल वफा की सब रस्मों को तोड़ दिया था और अपने दिल पर पत्थर रखकर तेरे शहर को छोड़ दिया था। ऑलराइट जनाब, अभी क्या है कि ये एक रिक्वेस्ट थी मेरे पास, जिसको मैंने जो है वो मुझे किसी ने कहा था, क्या नाम था उनका, पता नहीं, नाम नहीं मुझे याद। उन्होंने कहा था कि वो कोई गजल जो है वो आज मुझे अपनी वॉइस में सुना दी। तो मैंने कहा चलें, आज किसी को नाराज नहीं करना, और वैसे भी मेरा अपना मूड था कि आज जो है वो थोड़ा सा सैड, वो थोड़ा सा होके सैड क्या होना है, मतलब थोड़ा सा इस लहजे में बोले जाए। बहुत सारा ख्याल रखिएगा अपना। इंशाअल्लाह अज़ीज़ ईद के बाद आप लोगों से दोबारा मुलाकात होगी। तब तक अपने वालिदैन का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। हो सके तो मुझे दुआओं में याद रखिएगा। किसी का अगर दिल दुखाया हो तो मुझे माफ कर दीजिएगा। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मुझसे नाराज होते रहते हैं और थोड़ा किसी शाम किसी याद की दहलीज पे आ किसी शाम किसी याद की दहलीज पे आ। उम्र गुजरी तुझे देखे तुझे बहलाए हुए। याद है हम तुझे दिल मानते थे, अपने सीने में मचलता हुआ एक जिद्दी बच्चा। तेरी हर नाज को उंगली से पकड़कर अक्सर नित नए ख्वाब के बाजार में ले आते थे। तेरे हर नखरे की फरमाइश पर एक जीवन की तमन्नाओं की बिनाई से हम देखते थकते
जानते ही ना थे। सोचते थे एक छोटा सा नया घर, नया माहौल, मोहब्बत की फिजा हम दोनों, और किसी बात पे तकियों से लड़ाई अपनी। फिर लड़ाई में कभी हंसते हुए रो पड़ना और कभी रोते हुए हंस पड़ना, और थक हार कर गिर पड़ने का खुशी बख्श ख्याल याद है। याद है हम तुझे सुख मानते थे। रात हंस पड़ती थी बेसाख्ता दर्शन से, तेरे बिन तेरी दूरी से रो पड़ता था। याद है, तुम्हें याद है हम तुझे जान कहते थे। याद है तेरी खामोशी से हम मर जाते थे, तेरी आवाज से जी उठते थे। तुझको छू लेने से एक जिंदगी आ जाती थी शरियानों में, थाम लेने से कोई शहर सा बस जाता था वीरानों में। याद है, याद है हम तुझे मिलने के लिए वक्त से पहले पहुंच जाते थे, और मुलाकात के बाद बहुत देर से घर आते तो कहते हमें कुछ ना कहो, हम बहुत दूर से घर आए हैं, इस कदर दूर से आए हैं कि शायद ही कोई आ पाए। याद है, हम तुम्हें जान कहते थे। तेरे भूले हुए रस्तों पे लिए फिरता है ईमान हमें, और कहता है कि पहचान हमें। तुम्हें याद है हम तुम्हें ईमान कहा करते थे। Alright guys, फिलहाल मुझे जाना है। इतनी सी थी एक छोटी सी गज़ल जो है, जो आप लोगों की समाअतों की नज़र की। बहुत सारा ख्याल रखिएगा अपना, दुआ में मुझे याद रखिएगा। जिन लोगों को पसंद आई बहुत अच्छी बात है, जिन लोगों को पसंद नहीं आई उनको मैं यही कहना चाहूँगा कि मैं कोई गज़ल टाइम नहीं करता हूँ, एक सीधा साधा रॉकिंग सा आरसी हूँ। रॉकिंग स्टाइल है मेरा, लेकिन ये है कि बस पढ़नी पड़ेगी। बहुत सारा ख्याल रखिएगा अपना, दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। और एक बात का और ख्याल रखिएगा कि जिनसे प्यार करते हो ना, उनको बर्दाश्त करना सीखो। छोटी छोटी गलत फहमियों की वजह से मतलब इतने बड़े बड़े फैसले ना कर दिया करो। शायद आपने कभी सोचा नहीं है कि वो इंसान पता नहीं क्या कुछ जो है वो आप लोगों के लिए सोच के बैठा हुआ। अब यकीन माने कि इंसान जिंदगी के किसी मुकाम पे चला जाए, वो जितना मर्जी खुश हो। लास्ट टाइम भी आपको बता के गया था कि बहुत सारे लोग ऐसे देखिए जिनके पास कामयाबियां हैं, बहुत सारी खुशियां हैं, लेकिन उन खुशियों का कोई फायदा नहीं होता कि अगर वो